नाजरीन, आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह करने जा रहे हैं कि आज मुल्क भर के कई इलाकों में शदीद तरीन आंधी आई है और कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ जो है वो बारिश भी बरसी है। आपको आगाह करेंगे कि इस हाल में क्या नुकसानात हुए हैं और कहाँ पर ज़्यादा नुकसानात हुए, आपको आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी ही ताज़ा तरीन अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, आपको बता दें कि मुल्तान हो, लाहौर हो या फिर फैसलाबाद हो, आज हर तरफ ही काफ़ी ज़्यादा किस्म की जो है आंधी आई है। इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा मिट्टी भी शामिल थी। दूसरी जानिब आपको बता दें कि इसी आंधी के दौरान जो है सियालकोट में जो इत्तलाआत सामने आई हैं वो ये है कि सियालकोट में तकरीबन 16 से 17 लोग जो है वो ज़ख्मी हुए हैं। इसके अलावा भी इत्तलाआत सामने आ रही हैं, आपको आगाह करेंगे। और लाहौर में भी इस तरह का मौसम देखने को मिला, मुल्तान में भी मिला, जबकि फैसलाबाद में भी सेम यही सूरत हाल थी। जबकि सियालकोट से जो है 16 से 17 लोगों के जो ज़ख्मी होने की इत्तलाआत हैं वो सामने आ रही हैं। ऐसी ताज़ा तरीन अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना मत भूलिएगा।